ऑटो रिक्शा चलेगा रोड पर, टैक्सी चलेगा पानी में और फायर ब्रिगेड चलेगा आसमान में। नहीं धोनी, तूने गलत कर दिया। देखो मैं सही कर देता हूँ। टैक्सी चलेगा रोड पर, ऑटो रिक्शा चलेगा पानी में और फायर ब्रिगेड चलेगा आसमान में। रोनाल्डो तू भी तो गलत कर दिया। देखो मैं अब सही करके बताता हूँ। ऑटो रिक्शा चलेगा आसमान में, टैक्सी चलेगा रोड पर और फायर ब्रिगेड चलेगा पानी में। नहीं दोस्तों, तुम सब लोग गलत कर दे रहे हो। देखो मैं अभी सब सही कर देता हूँ। दोस्तों अगर आप लोग मेरे तरह इंडिया से हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऑटो रिक्शा चलेगा रोड पर, फायर ब्रिगेड चलेगा रोड पर और टैक्सी भी चलेगा रोड पर।